ये स्प्लिट एसी का आउटडोर यूनिट है जो एलजी कंपनी का है। इस एसी के अंदर वाइब्रेशन यानी आवाज़ आ रहा है। देखिए हमारे पास बहुत सारे कमेंट भी आते हैं कि किसी भी स्प्लिट एसी का आउटडोर यूनिट में आवाज़ आता तो उसका रीज़न क्या है। देखिए सबसे पहले हम आपको बता दें, यहाँ पे सामने एक लगा होता है फ़ैन मोटर जो कंडेंसर को हीटिंग को कम करता है। तो यहाँ पे जब क्या होता है बैरिंग ख़राब हो जाता है तब आपका आवाज़ आएगा। दूसरा जो रीज़न है इसके अंदर कंप्रेसर है। कंप्रेसर के नीचे एक रबर लगा रहता है जो बूश, यहाँ पे एक सैंपल में हम आपको दिखा रहे हैं। अगर यहाँ पे आपका बूश भी ख़राब हो जाएगा तो कंप्रेसर को जो बॉडी है सिर्फ बॉडी से टकराएगा तो आपको काफ़ी साउंड आएगा। या हो सकता है आपका जो ब्रैकेट लगा है उसमें रबर ना